हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हो? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज का कंटेंट होने वाला है साइलेंट ब्लॉग, जिसमें सब बोलेंगे आज मेरे ब्लॉग में। रोज़ मैं बोलता हूँ हाँ, सब मतलब जो भी आएगा, जो पक्षी वक्षी मेरे घर के जो भी आएगा ना, वो सबके आवाज़ आएगी, लेकिन मेरी नहीं आएगी। अभी आ रही है लेकिन टाइम होने के बाद मेरी नहीं आएगी। तो मेरा टाइम शुरू होता है अब। सुना हे भगवान।